गाइस नमस्कार जय जगन्नाथ। तो मो साथ राउतराय आपण मानक स्वागत करुच्ची मो चैनल को। तो आज वीडियो रे आम एक्सप्लोर करवा कोरापुट पांचटा मेन मेन टॉप टॉप जगह को। तो चलतु देखा केमी से जगह कौन कौन अच्छी। तो भिडियोटी आरंभ करने पूर्व मुझे कहूँ आपने मो चैनल को सब्सक्राइब करना निश्चिंत सब्सक्राइब कर नहीं जातु। नंबर 1 डुडुमा वाटरफॉल, नंबर 2 रानी डुडुमा वाटरफॉल, नंबर 3 देवमाली हिल्स, नंबर 4 गुप्तेश्वर टेम्पल, नंबर 5 सबर श्रीक्षेत्र। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो सांग मैंने देखु आम प्रथम भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन धरी आम हीराखंड एक्सप्रेस। सेठू आम सांग मैंने समस्ते बाहरी पड़िलु कोरापुट जावा अभिमुखे। कोरापुट पहुंचा पूर्व ट्रेन कौन मजा मस्ती आसन देखिए। देखु एटा हूँ भाईर नाक एटा हूँ दांत संसार एमती दांत कार नटा हूँ आखि चक्षु कहते एंड दिस इज बाल। तो गैस ट्रेन ने मजा मस्ती करी जाऊ जाऊ केतबेले जे समय पळेगला 7-8 घंटा पळेगला तो जना पड़ानी। तो ट्रेन रे देखो बाहर ठिया होकिना टिके हवा खाइबार मजा किसी अलग। जो मैंने ट्रेन ने समस्त यात्रा करते से जानिथिबे। तो फाइनाली आम आसी पहुँची गलु कोरापुट। देखो कोरापुट आसवा पूर्व आम ट्राभेल एजेंसी बुकिंग कर सारी अलरेडी। तो आम आसी स्टेशन में पहुँचा पर आमर गाड़ी आसी पहुँची जाइए आम पाखे। तो आम लगेज फगेज सब जगह लोड कर सारापर आम बाहरी पड़िलु आम होटेल को। तो होटेल जीवा सेठी आगे फ्रेश हो गाधे पाधे रेडी है जलखिया खाई दे बुलाया। तो फाइनाल देखो कोरापुट आसार जो प्लानिंग थी आमर से सफल हो जाए। आम देखो गाड़ी बसी जाऊँ होटेल आड़ को। तो चलतु जी गोटे कौन खाईदे आगे फ्रेश होकर कथा। तो देखो आम होटेल जाइना फ्रेश होकर पलि आसिलु। प्रथम ब्रेकफास्ट करने पलि आसिलु। ब्रेकफास्ट इडली एंड बरा आउ मटर घुगुनी तरकारी आउ भोकिला थिलु। आम 7-8 घंटा ट्रेन में आसिकिना पूरा टायर्ड हो जाइलु। तो फाइनाली मु आसी पहुँची जाइए वर्तमान डुडुमा वाटरफॉल पाखरे। तो ये देखु यार चारिपट आगे देखी दिंतु पहाड़ ऊपर तापर तलू जा झरणा फरणा देखा कौन करवा। देखो ये गोटे बोर्ड मराई डुडुमा वाटरफॉल्स ता विषय सब लिखाई आपने पढ़ीदेवे। वीडियो पॉज करके ओडिया भी लिखाई इंग्लिश भी लिखाई पढ़ीदेवे। तो पढ़ी शुणापी एत मो पाखे समय ना। तो देखो डुडुमा जलप्रपात लिखाई एठी। तो आमर गाइज मैंने सब रेडी हो जाती आम चढ़ई मैंने रेडी हो जाती। चल जा बुलवा। यही डुडुमा वाटरफॉल टी कोरापुट ठारू प्राय 92 किलोमीटर दूर में अवस्थित एवं विशाखापाटना ठारू 172 किलोमीटर दूर में अवस्थित। तो गाइस देखो यही वाटरफॉल टी गोटे इंडिया वन ऑफ द टॉलेस्ट वाटरफॉल हिसाब से जना जाए। तो यार गोटे साइड आंध्र प्रदेश में अवस्थित और गोटे साइड ओडिशा रे अवस्थित। जो ओडिशा रे जो अवस्थित साइड टी को डुडुमा वाटरफॉल हिसाब से जना जाए। तो यही वाटरफॉल टी उच्चता प्राय 175 मीटर बा 574 फुट। तो गाइस आम छुआ सब खाली हाँ हाँ आउचंती फोटो फोटो उठेकी रील्स फिल्स बनवाक पूरा रेडी हो गले। तो चलतु सहित टे मजा मस्ती करदे। तापर आम ऊपर को जावा ऊपर जाए जो दही बिकुचन से भौणी पाखे टे दही पीदे। तापर पुणी सेपटे तलू को जा वाटरफॉल पूरा पाख को जा। तो चलतु। तो गाइस देखो तल ऊपर हो पूरा देह कौन होगला। चलतु ऊपर टे पलैबा टे दही पानी पीदे पुणी सेपटे तलू को जा। मासी हांडी कौन भौणी सरी दही चला माने केम दिवे। ये कैसे लगता है मुझे दीजिए कैसे ओजन कितना कितना 10 टका ए नियो ए काकुड़ी नियो काकुड़ी केते बटा 10 टका सेटा कोन दे दही चला को नताडा दउना पिया दही चला आधा आधा पिया लंका दिया दही चला दियो पिया। हाँ बढ़िया जिन पीबे पखाड़ खाइब कहला एनर्जी देंगे। ए दही पीब दही पीब के गोटे टेस्ट करा आम गोटे टेस्ट कर देखिए लेकिन बनो के माने गोटे रात रखिबन से करना। तो भौणी आम दही छोला ये रेडी करमको देवे केमती टेस्ट लगे से आपण मानक कहि पी सारापर। तो भौणी ए काकुड़ी फाकुड़ी काटार व्यवस्था रही काकुड़ी दौरान काकुड़ी गुड़ा 10 टका जी खाइब ये खाइब आसिक सतरे कि दही छोला पीकी एनर्जी आसला। चल जा तल आड़ को बुली आसवा।
तो ये सीढ़ी तैयारी होती तल आड़क बाट अल्प बाट सीढ़ी होती पहाड़ उपर एमती खसिकी जावाक पड़ो। देखो ये साइड्रे जड़े बाबा बस गोड़ उपर टेकिना आउ देखिए बहुत खुशी लगिला। मौसा तो देखा त्रिकाल बाबा चोड़ मो सांग गोटा बाबा को कहूँ मौसा से कहीदेली खराब भावेनि कि फाइनाली आसी आम पहुँची जाइए एना बर्तमान डुडुमा वाटरफॉल तलू जो पानी गुड़ाक पत्थर कंदी खसी खसिक जाइना गड़िकी तले पड़ुची पहाड़ तलू। तो से जगार जो दृश्य पूरा सुमधुर दृश्य तोरा कान दुईटा मोर ये सब झरणार कलकल शब्द को शुणी पूरा सुमधुर शब्द तो नाची उठुंट। तो कान सहित मोर हृदपिंड मो प्राण मो पिंड मो सब प्रकार जी पार्ट अच्छी मो बॉडी रे सब जगह नाची उठुंट। बहुत खुशी लगुच बहुत आनंद लगुच। आपण मैंने भी एठिक आसतु आउ से खुशी हूँ से आनंद हूँ जीवन में किसी ना आसतु थे बुलापी आसतु मजा लगे मस्ती लगे। तो ये बढ़िया बढ़िया रिल्स करहब। तो गाइस देखो ये झरणा पानी गुड़िक गड़ी गड़ी जाइना ये वाटरफॉल मध्यम जाइना पहुँची जाइए माचकुंड रिवर रे। तो सेपटे आंध्र प्रदेश रे गोटे वाटरफॉल पानी आसिकी से माचकुंड रिवर रे पहुँची। तो गाइस आउ बेसी समय रही आपण मैंने देखी दिंतु यार जो प्राकृतिक सौंदर्य को नेचुरल ब्यूटी तो देखी दिंतु। तापर आम पुणी जावा मध्याह्न भोजन ग्रहण करी रानी डुडुमा जलप्रपात को जावा सेठी देखिबा कौन कौन अच्छी कौन कौन नहीं। गाइस आपने देखो आम ये बर्तमान पलि लंच चलती लंच सरला आम जा रानी डुडुमा वाटरफॉल। रानी डुडुमा वाटरफॉल हूँ यहाँ। तो ये बहुत मस्ती हो मजा होती। तो यहाँ बहुत सुंदर जगह भी है आपण मानक देखेबी नेक्स्ट वीडियो रे। तो ये वीडियो रे आउ टाइम ना बहुत लंग होदी मुझे वीडियो करे। तो चलते आम रूम टी देखीद। गाइस देखो आम रूम नहीं जाइए रूमटा केमती अच्छी आसतु देखेबी आपन चाबिटा मिल जाइए। प्रथम कोलपटा खोलदवा खोल खोल देखी रूम बंद करदे रूमटा देखिए आपण मानू पावरटा ऑन करदवा और ऑन हो जाइए। देखो एंट्री करियो तो प्रथम बाथरूमटा पड़ो एटा बाथरूम अच्छी कमोड अच्छी इंडोर बेसिन लगी सुंदर बाथरूम टी सावर लगी गाधा बहुत सुविधा। आउ रूमटा आपण मानक देखिए चलन देखिए रूमटा देखो रूम एंट्री रे फास्ट थुआ जो ड्रेसिंग टेबल आम जिनपटा थोई सारे अलरेडी ये आम जिनपटा खेला खेला पड़ी ये आज गोटे राति रही। तो जो मैंने यही पर्यंत मो वीडियो को देखुं से मोर अशेष अशेष धन्यवाद और मो चैनल सहित एमती जोड़ी रही था। आगे को मत बहुत बढ़िया बढ़िया वीडियो आसो आपण मैंने देखिए। तो गाइस आउ सब वीडियो गुड़िक नेक्स्ट पार्ट रे सब आसो पार्ट बाय पार्ट होके आसो आपण मैंने अपेक्षा कर रही था। बहुत मजा मजा वीडियो आसो बहुत मस्ती हम आपण मैंने अपेक्षा रही था। मो चैनल सहित जोड़ी रही था नुआ नुआ वीडियो देखु था। धन्यवाद रही मो चैनल को सब्सक्राइब करदे लाइक करदे शेयर करदे। आउ प्रभु जगन्नाथ समस्त को घंट घोड़े रखी था। समस्ते भले रुहतु समस्ते सुख रुहतु। मत प्रभु श्री जगन्नाथ पाखे मोर एति गुहारी रही। जय जगन्नाथ टाटा बाय बाय पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो रे।